हेलो दोस्तों, एक बार से फिर से स्वागत करती हूँ मैं अपनी एक नई वीडियो में। आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्ते। आप लोग सभी ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। आज की ब्लॉगिंग कर रही हूँ दोस्तों मैं मॉर्निंग 7 बजे से। और दोस्तों आज हो रही है, सुबह से ही बारिश लगी पड़ी है, पता नहीं कब से लगी है पता नहीं है, पर बारिश लगी हुई है सुबह से ही बहुत सारी। और मौसम भी ऐसे हो गया है, जगह जगह इतना भयंकर जंगलों में कोहरा भी लग गया है दोस्तों। तो कोहरा भी इतना भयंकर लगा हुआ है कि जंगल बिल्कुल भी नहीं दिख रहे हैं, पेड़ वगैरह आधे तक धीरे धीरे फैलता जा रहा है कोहरा। और बारिश भी लगी हुई है, तो बच्चे वगैरह मैंने भेज दिए है दोस्तों। तो मैंने झाड़ू भी लगा दिया है यहाँ तक, तो मैंने यहाँ पे इकट्ठा करके रखा हुआ है। तो अभी बारिश हो रही है, नीचे से लेके आऊँगी उठाने के लिए। तो अभी मैं नीचे गई नहीं। और दोस्तों बच्चे भी चले गए स्कूल, बोल रहे थे छुट्टी करनी है। तो मैंने कहा नहीं, छुट्टी नहीं करनी, रोज़ बारिश होती रहेगी तो छुट्टी करते रहोगे डेली। तो मैंने दोनों को भेज दिया है स्कूल, तो दोनों चले गए हैं स्कूल। और बाकी बारिश में हमने जाना कहाँ है, घास के लिए जाना था, पर दोस्तों बारिश लगी हुई है तो बारिश में घास के लिए भी नहीं जा सकते क्योंकि बहुत ज़्यादा तेज़ की बारिश लगी हुई है। तो दोस्तों मैं करती हूँ फिर मशीन का काम। मैंने कल की सूट काटी हुई थी, उसके बाद मेरे सिर में बहुत ज़्यादा दर्द हो गया था, तो इस वजह से मैं लेट गई थी। तो दोस्तों आप करूँगी मैं मशीन का काम, और आपको बारिश का नज़ारा भी दिखा देती हूँ और जंगलों का कोहरा भी दिखा देती हूँ, कितनी भयंकर तरीके से लगा हुआ है। बहुत दोस्तों सुबह से काफ़ी बारिश हो चुकी है, बहुत ज़्यादा भयंकर वाली, काफ़ी ही ज़्यादा तेज़ बारिश हो चुकी है। देखो पूरा चौक हमारे इतना गीला हो गया है, जगह जगह बारिश ही बारिश हो रही है, बहुत ही ज़्यादा भयंकर अभी भी लगी हुई है। और ये देखो दोस्तों जंगलों में कोहरा देखो कितना भयंकर लगा हुआ है, पता ही नहीं चल रहा पेड़ पौधों का, पूरी जगह कोहरा ही कोहरा है। नीचे थोड़ा थोड़ा करके नीचे नीचे फैल रहा है। और बरसात के टाइम में तो कोहरा लगा ही रहता है, इस टाइम पे कुछ ज़्यादा ही भयंकर लगा हुआ है। ये देखो दोस्तों बिट्टू भी स्कूल नहीं गई आज, ये भी छुट्टी मना रहे हैं दोस्तों। बारिश ज़्यादा हो रही थी, इसकी वजह से इसकी मम्मी ने स्कूल नहीं भेजा। बारिश हो रही थी इसलिए नहीं गए स्कूल। अच्छा, मौसम तो अच्छा हो रखा है दोस्तों, ठंडा ठंडा बारिश लगी पड़ी है। ये चिड़िया भी यहाँ पे देखो बारिश में नहा रही है, दोनों के दोनों। ये हमारा नैनी भी बैठ रखा है यहाँ पे आराम से। नैनी दोस्तों मैं जा रही हूँ बिरुखाल। अब बारिश भी थोड़ी बंद हो चुकी है, पर पता नहीं आ भी सकती है दोबारा। छाता तो ले जा रखा है दोस्तों मैंने, पर मैं जा रही हूँ बिरुखाल। मेरे दांत पे हो रहा है दर्द, तो दोस्तों मैं जा रही हूँ दांत उगवाने के लिए। दांत ने भी बहुत परेशान कर रखा है, जब दर्द हो रहा था इतनी भयंकर दर्द हो रहा है, सिर में दर्द, सिर में तक चढ़ के जा रहे हैं दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा भयंकर। और मैं पहुँच चुकी हूँ यहाँ पे झूला पुल पे। तो हम पहुँच चुके हैं परिंदा में, और अभी गाड़ी वगैरह आई नहीं है, वेट कर रहे हैं हम गाड़ी का। तो देखते हैं कब तक मिलती है। और सासू जी भी जा रहे हैं डॉक्टर के पास, और दोस्तों मैं भी जा रही हूँ दांत तुड़वाने के लिए डॉक्टर के पास, पर गाड़ी आई नहीं होगी। कितना टाइम हो गया, मैं आधा घंटा तो हो ही गया होगा दोस्तों यहाँ पे रुके। तो अभी बस वगैरह टैक्सी वगैरह भी नहीं आ रही है, जो आ रही है वो रुकी नहीं रही है। तो हम अभी जाएंगे बस में, बस आने वाली है दोस्तों, तो फिर चलेंगे बस में, फिर फटाफट से वहाँ से भी बस में निकल आएंगे टाइम से। दोस्तों मैं आ गई थी बिरुखाल से अपना दांत उगवा के, और दोस्तों खाया भी नहीं जा रहा, बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है मुझे। तो आँख में दर्द भी हो रहा है, सिर में भी दर्द हो रहा है, उसी की वजह से तो मैं आ गई थी। उसके बाद मैंने थोड़े से चावल दही के साथ खाए थे दोस्तों, तो उस हल्का सा, तो क्योंकि बना रखी थी कड़ी, तो कड़ी खानी नहीं थी क्योंकि गर्म हो रहा है। तो दोस्तों तो मैं उसके बाद लेट गई थी, दवाई वगैरह खा के थोड़ा आराम था। अभी भी आँख पे हल्का सा दर्द हो रहा है। तो दोस्तों ये देखो मैं लेके आई थी, मैंने वहाँ नहीं पहनी चूड़ियाँ, तो मैं घर पे लेके आई थी ग्रीन कलर की चूड़ियाँ, इसमें गोल्डन कलर का कितना अच्छा नई डिज़ाइन में बड़ा मस्त वो लगा हुआ है दोस्तों, बहुत ही सुंदर लग रही है। तो मैंने घर पे आके पहनी, थोड़ी बहुत टूट भी गई पर चली गई। इस हाथ में हो ही ज़्यादा दोस्तों, इस हाथ वाले इसमें हो ही ज़्यादा डालने में दिक्कत, इस वाले हाथ में, इसमें गई नहीं, बड़ी मुश्किल से डाली मैंने, सोचा कहीं नहीं जाएगी तो सारी टूट जाएगी, पर चली गई दोस्तों। तो फिर मौसम भी ऐसी हो रखा, सुबह बारिश हुई थी, उस अब तो बारिश नहीं हुई दोस्तों, मौसम अच्छा हो गया है।
सुबह ही हुई थी बारिश, उसके बाद तो नहीं हुई बारिश। अभी बन रहा है मौसम, क्या पता रात को आ जाए बारिश का, कोई पता नहीं है। तो अब सपना बना रही है मैगी, तो देखते हैं सपना की मैगी बन गई होगी तो। दोस्तों मैं आ चुकी हूँ अब दुकान पे। यहाँ पे मेरी ड्यूटी लगी हुई है क्योंकि आज वीरवार है, ये गए हैं मंदिर। तो दोस्तों थोड़ी देर यहाँ पे चौकीदारी करती हूँ, दुकानदारी। तो फिर ये आ जाएंगे तो फिर चली जाऊँगी दोस्तों घर। दांत पे भी बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, बुखार से पता नहीं क्या क्या हो रहा है दोस्तों। गला भी बैठ रहा है, बोला भी नहीं जा रहा है इस साइड से क्योंकि भयंकर दर्द हो रहा है। चलो दोस्तों फिर देखते कब तक आते हैं। हम आ रखे हैं छत पे, मैं और प्रत्युष, और ये भाग रहा है दोस्तों। यहाँ पे देखो, और ऊपर देखो दोस्तों आसमान भी कैसा हो रखा है। दोपहर पे भी बल बारिश आई, मैं तो सो रखी थी दोस्तों, तो मेरे को पता नहीं कब आई दोपहर को बारिश। और लाइटें वगैरह भी जल चुकी है दोस्तों। हम भी चलते हैं नीचे, और यहाँ छत पे तो उजाला ही दिख रहा है। पर अब चलते हैं हम छत पे, छत से नीचे, और अब बनाते हैं खाना पीना फटाफट से। और ये देखो लोगों की लाइटें भी जल चुकी है दोस्तों। ये सौर ऊर्जा की लाइटें लगी हुई है गांव में, ये जल चुकी है। और हम लोगों ने घर की लाइटें भी ऑन कर देंगे है। तो अब चलते हैं नीचे को दोस्तों, फिर आपको दिखाते हैं आगे।